अरे भाई साहब थोड़ी देर रुक जाइए। क्या हुआ मैडम, जल्दी से बोलिए, ऊपर से बारिश भी आने वाला है। भाई मेरे पास बहुत सामान है, आप इस पहाड़ के ऊपर तक मेरे को छोड़ सकते हो? अच्छा ठीक है मैडम, मैं आपको छोड़ दूंगा। सबसे पहले तो इस टायर पे जिंजिल को बांध लेता हूँ, जो टायर फिसले ना। अभी एक एक करके सब बैग को बाइक पे बांध लेता हूँ। अरे मैडम का बैग तो बहुत भारी है, इसको अच्छे से बांधना पड़ेगा। अब मेरा सब बैग को बांधना हो चुका है। मैडम जल्दी से आके मेरे बाइक पे पीछे बैठ जाओ और सेफ्टी के लिए इस हेलमेट को पहन लो। अब मेरा रानी जल्दी से चालू हो जा, मैडम को उस पहाड़ के ऊपर तक छोड़ना है। मैडम अब मेरे को पकड़ के बैठना। वैसे मैडम आप इस बरसात के टाइम पे इस पहाड़ के ऊपर जाकर क्या करोगे? अरे भाई साहब आपको मैं क्या बताऊं, मेरा 5 साल का बच्चा बहुत बीमार है। इस पहाड़ के ऊपर मेरा घर है और मैं कुछ दिन के लिए बारगांव गया था, उसके पापा के साथ वो रह रहा था। इस बारिश के वजह से वो बीमार हो चुका है। वो अच्छा मैडम मैं समझ चुका हूँ। ओ भाई साहब मेरा घर आ चुका है, आप इधर तक मेरे को छोड़ने आए, इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।